जय माता दी माय डिवाइन सोल्स। कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। पर्सनल रीडिंग का नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। आप चाहें तो मेरे से रीडिंग बुक करा सकते हैं। आप चाहें तो इस तरह के मेरे से ब्रेसलेट्स भी ले सकते हैं। चाहें आप चैनल के लिंक पे जाकर ले लें, चाहें आप चैनल के शॉप पे जाकर कुछ परचेजेस कर लें, और चाहें तो मेरे से डायरेक्ट व्हाट्सएप से भी ये सारी चीज़ें मंगा सकते हैं। ये ब्रेसलेट्स एक तरह से आप अपना ग्रैटिट्यूड माँ को शो करेंगे और आपको चीज़ें मिलियन इंटू मिलियन टाइम्स मल्टीप्लाइड होकर अबंडेंस के रूप में वापस मिलेगी। इससे पहले हम आज के डिवाइन हीलिंग स्टार्ट करें, ये गाइडेंस आ रहा है और आप इसमें आ रही गाइडेंस को स्वीकार करिए और इस हीलिंग को स्वीकार करिए जो आपको पॉजिटिविटी देगी, माँ का आशीर्वाद देगी। जय माँ काली। और आज की रीडिंग स्टार्ट करने से पहले मैं अपने सभी सब्सक्राइबर्स, सभी व्यूअर्स को धन्यवाद दूंगी जो लोग भी मुझे सुपर थैंक्स देते हैं या मेरे चैनल के मेंबरशिप को उन्होंने ज्वाइन किया है। तो चलिए अब हम आज के डाउनलोडेड मैसेजेस को स्टार्ट करते हैं। मेरे साथ आपको अपनी एनर्जीज़ को पूरी तरीके से कनेक्ट करना है। अगर आप किसी भी तरीके से नकारात्मक एनर्जी से परेशान हैं तो आप मेरे से हीलिंग भी बुक करा सकते हैं। हीलिंग आपको व्हाट्सएप पे आपको अपना टाइम लेना पड़ेगा। हीलिंग का आपकी ज़िंदगी बदलेगी। किसी भी तरीके की नकारात्मक एनर्जीज से अगर आप जूझ रहे हैं तो चलिए मेरे साथ अपनी एनर्जीज़ को कनेक्ट कर लीजिए, माँ का ध्यान कर लीजिए और एक बार जयकारा लगाएंगे। बोल साचे दरबार की जय। ओके, जय माता दी। मेरे सब्सक्राइबर्स, मेरे व्यूअर्स को क्या गाइडेंस दे रहे हैं। जय ओके, देखिए जो कार्ड आ गए हैं ये आपके सामने है। यहाँ पर जो कार्ड आया है, ओके, ये कार्ड बहुत सारी चीज़ें कह रहा है। बहुत सारी आप में से कई लोगों की कंडीशंस बता रहा है। देखिए यहाँ पर जो गाइडेंस मुझे आ रहा है वो बहुत कुछ ऐसा है जो मुझे ऐसा लग रहा है कि यूनिवर्स मुझे कुछ बताना चाह रहे हैं अपने सब्सक्राइबर्स के लिए। और यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है कि जो भी व्यूअर्स, जो भी यहाँ पर सब्सक्राइबर्स देख रहे हैं, उनको ऐसा लगता है कि कोई उनको बुला रहा है। कुछ आहटें उनको सुनाई देती हैं या रात के पहर में उनकी नींद अचानक से खुल जाती है और कुछ चीज़ें उनको ऐसी आवाज़ें, एकदम भयानक चीखें सुनाई देती हैं बहुत धीमी आवाज़ में। कभी कभी ऐसा भी आपको लगता है कि कोई आपको दिखाई दे रहा है। कुछ मृत लोग भी आपको सपने में हो सकता है दिखाई देते हों। तो यहाँ पर जो कार्ड आ रहा है ये बता रहा है कि किन्हीं दो महिलाओं ने, देखिए एक महिला ये है और एक महिला ये है, किन्हीं दो महिलाओं ने मिलकर आपके ऊपर नकारात्मक शक्तियों को भेजने की साजिश रची है। और यहाँ पर ये चीज़ें भी क्लियर है कि आप जो ये कंडीशन है ये ऐसे ही किसी नॉर्मल इंसान की नहीं हो जाती है, ये किन्हीं कारणों से होती है। और ये कारण की वजह हम बाद में देखेंगे, लेकिन पहले इन महिलाओं के बारे में जान लेते हैं। देखिए इसमें एक महिला ये जैसी दिख रही है, उससे मुझे लग रहा है आप इसे बहुत करीब से जानते हैं। ये कोई आपकी रिश्तेदार, आपके घर की कोई आपसे बड़ी उम्र की महिला या आपसे छोटी उम्र की भी हो सकती है, बट आपके घर की ही है, आपकी रिश्तेदार है। इसने आपकी हंसी, आपकी तरक्की से जलकर एक अंधेरा रास्ता चुना और इस महिला ने उस समय वार किया
जब आपको इस पर भरोसा था, जब आप सोच नहीं सकते थे कि आप पर तंत्र करती, सोचिए उस समय का किया गया है। जब भी आप इससे बात करते थे, आपको नहीं पता था उस समय कि ये आपके भोलेपन का इसने बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठाया, यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और इसने क्या किया है ये देखिए, क्योंकि आपसे मिलती थी, आपसे बात करती थी, आपके चेहरे पर इसे अजीब सी शांति दिखाई देती थी, सुकून दिखाई देता था, आपकी एनर्जीज इसको डिस्टर्ब करती थी। तो ये किसी तांत्रिक के पास गई आपके घर की शांति भंग करने के लिए। और जो भयानक आवाज़ें आपको सुनाई देती हैं, चित्कार सुनाई देता है, जैसे छत पर किसी के चलने की आवाज़ हो सकता है, बर्तनों का गिरने की आवाज़ हो सकती है, ये सब इसी का किया कराया था। और इसका एक ही मकसद हो सकता है, आपको इस तरह से बेचैन कर देना, आपको मेंटली डिस्टर्ब घोषित कर देना, ताकि आप मतलब जो चीज़ें आप महसूस कर रहे हैं, आप सुन रहे हैं, आपको डर लगे। आप अपना डर किसी से बताओ तो लोग आपका मजाक बनाएं, लोग आप पे हंसें, लोग आपको कमज़ोर समझें, क्योंकि ये जानती थी कि आप बहुत स्ट्रांग हो। इसने कहीं ना कहीं आपके बारे में सुना था, लोगों को बातें करते और आपसे मिली भी है। तो ये जो आपकी इमेज बन रही थी लोगों में एक शक्तिशाली इंसान की, उसके साथ इसने खिलवाड़ किया और आपको इस दशा में पहुंचाने की कोशिश की। दिन पर दिन वो डर आपको अंदर से खाने लगा, वो नकारात्मकता आपको खाने लगी। हो सकता है आप इस तरह से बीमार भी पड़े हो, रिश्तों में प्रॉब्लम, पार्टनर से प्रॉब्लम, किसी काम में मन नहीं लगना और हद से ज़्यादा बीमारी ने घेरना। तो इंसान टूटता है अंदर से, बहुत बुरी तरह टूटता है। पर यहाँ पर जो एक कार्ड मैंने पहले भी कहा, ये एक अकेली नहीं है, ये दो महिला है। इस महिला के बारे में भी हम कुछ और डिटेल में जान लेते हैं कि देखिए, एक महिला का तो आ गया कि एक महिला का षड्यंत्र। ये बॉटम ऑफ द डेक से हम स्टार्ट करते हैं कि ये दूसरी महिला की कांड क्या है। ओके, देखिए ये जो दूसरी महिला है, ये वाली ये जो दूसरी महिला है, इससे भी कम कोई गुल नहीं खिलाए हैं। ये भी एक वो वाली जो है थोड़े बड़े उम्र की महिला है और ये थोड़े छोटे उम्र की महिला है, और जो पर्दे के पीछे से काम करती है। और ये दूसरी महिला भी कम मास्टरमाइंड नहीं है। इसकी ऊर्जा तो बहुत ही ज़्यादा जहरीली है, क्योंकि जो छुपकर वार करे, जो एकदम शांति से कार्य करे, बहुत चालाक, बहुत ही ज़्यादा चालाक। और इन दोनों ने मिलकर एक ऐसा घेरा बनाया कि आपकी रातों की नींद उड़ गई। क्या आपको याद है वो रात, वो समय, वो पल जब आपको लगा था कि आपके कान के पास कोई चीखा है, पर यहाँ पर कोई नहीं था। आपको लगा शायद आपका कोई वहम है। कई बार आपको लगा ये उन्हीं का भेजा हुआ वो साया था जो आपकी ऊर्जा चूसने के लिए इन्होंने भेजा था। धीरे धीरे आपका हाथ पकड़ के आपकी ऊर्जा चूसने का प्रयास जारी था, ताकि आप, इनका मोटिव था आप इस एनर्जी में लाना, इस तरह से कि अच्छे भले इंसान को बीमार कर देना, पाई पाई को मोहताज हो जाना, पैसों की तंगी झेलना, और या खुशियों से दूर कर देना, या बड़े नुकसानों को झेलना। किसी भी तरीके का आर्थिक नुकसान हो सकता है, शारीरिक नुकसान हो सकता है, और फिर इन सारी चीज़ों को बकायदा देखना, उस पर खुश होना। आप जो रातों को आवाज़ें सुनता है इंसान, जो अजीब से भ्रम और सच्चाई के बीच में पड़ा रहना,
उसको मालूम है कि वो क्या देख रहा है, क्या महसूस कर रहा है, लेकिन कोई मानने वाला नहीं, कोई इस बात पे यकीन करने वाला नहीं। और वो आवाज़ें सोने नहीं देती थी। आप बहुत परेशान किया है इन आवाज़ों ने। लेकिन ये जो साए आपके पास भेजे गए हैं दबे, देखिए कैसा एक ऐसा साया आपके, जो कि आप इसका मोटिव था कि इस तरह से आपको बीमार करके पूरी ऊर्जा चूस कर अपने साथ आपको ले जाना। लेकिन यहाँ पर जो कार्ड आ रहा है उससे आपके सच में बहुत ज़्यादा रोंगटे खड़े होने वाले हैं, क्योंकि ये कार्ड ये बता रहा है कि इनका बनाया हुआ किला अब ढहने लगा है। जो भूत, जो भयानक आवाज़ें इन्होंने आपकी तरफ भेजी थी, वे रास्ता भटक रही हैं। और इस वक्त भी जब मैं ये रीडिंग कर रही हूँ, मुझे साफ सुनाई दे रहा है कि इन दोनों महिलाओं के कानों में वही भयानक चीखें गूंज रही हैं। उनके कान फट रहे हैं और वो सो भी नहीं पाएंगी अब। उन्हें हर कोने में वही साया नज़र आ रहा है जो उन्होंने आपके पीछे छोड़ा था। डर से कांप रही हैं, क्योंकि अब ये उस आग में जल रही हैं जो उन्होंने आपके लिए जलाई थी। ये देख आप यहाँ पे देख रहे हैं, ऐसे भयानक। अब आपको डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपकी सुरक्षा की जा रही है। और ऐसा हुआ क्यों है? क्योंकि आप देवी की सुरक्षा में हो। और ये भी एक बहुत बड़ा आपके जीवन का सत्य है। अपने पूर्वजों के सुरक्षा में हो, अपनी कुल देवी की सुरक्षा में हो, यहाँ तक कि बहुत सारे लोग जो माँ काली की पूजा करते हैं उनको तो फिर कोई बात ही नहीं है। इस तरह से आपको एक प्रोटेक्शन मिल चुका है, क्योंकि जब पानी सर से ऊपर चला जाता है, क्योंकि आपकी दुर्दशा करने में इन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी। और जब इन्होंने अब अति पार कर दी थी कि अब आपकी आत्मा को निकालने की कोशिश करी आपके शरीर से, तो अब डिवाइन इंटरवेंशन शुरू हो गया है। और आपको अब कभी भी इन औरतों के बारे में ज़्यादा नहीं सोचना है। और आपको लिखना है कि हाँ, मैं सुरक्षित हूँ, कर्मा अपना काम कर रहा है। और क्योंकि वो अपने कम किए की सज़ा पाने लगी हैं। आपको अपने वाइब्रेशन को ऊंचा रखना है, डर को पूरी तरीके से निकाल देना है, क्योंकि अब आपकी रातें चैन से गुजरेंगी। ये आवाज़ें अब आपको कभी परेशान नहीं करेंगी, क्योंकि अब आप देवी सुरक्षा में हो। आपको यही मैनिफेस्ट करना है, यही सोचना है, ताकि आपकी लाइफ बदल जाए। अगर आपको इस रीडिंग से जुड़ाव महसूस हो रहा है तो इस वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करें, ताकि आप हमेशा सुरक्षित रहें। और जिसको भी इस वीडियो की ज़रूरत है सबसे ज़्यादा, उन लोगों को ज़रूर शेयर करें, ताकि एक नेक काम में आप हिस्सेदार बन सकें। फिर मिलेंगे एक नए संदेश के साथ। तब तक अपना और अपनों का ख्याल रखिए। जय माता दी। हर हर महादेव।